वेंटिलेटर हो उसमें होता है, ठीक है। इस वाले में 20 डिलीवर करे 70 जा रहा है। ये ईडी ट्यूब है जी, अगर वो 60 से कम हो जाए तो फिर पहले ऑक्सीजन चेक करना होगा। खुला हुआ तो नहीं है, कनेक्टर सेम होता है। एक ही चीज़ है ना। हाँ एक ही चीज़ है वो, कनेक्टर सेम होता है क्योंकि फ्लो सेंसर तो स्टैंडर्ड है ना। एक वाइट टाइप का आता है, एक ऐसे वर्टिकल टाइप का आता है ये तो डायरेक्ट लगेगा। अच्छा ये तो इसको फिर हम ये कर सकते हैं, ऑटो क्लेव वगैरह कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कैसे कुछ धोएंगे? करना सर, आपको तो कुछ करना नहीं है। तो धोना वोना कोई नहीं, साफ वही करेगा? इसको ये वाला है इसका। ये ऐसे लगा हुआ रहेगा ये। हाँ चलो चलो हाँ अंकित जी हाँ बोलिए। निकल जाएगा वो। हाँ बोलिए। वो फ्लो सेंसर डिस्टर्ब नहीं कर रहा है। मैं कर दूँ एक्चुअली, मैं अभी ये वाला क्या है? ये सेलिब्रेशन तो इसीलिए मैं आज लास्ट कोई प्रॉब्लम नहीं है। एलिवेशन नहीं हुआ तो यहाँ पे आपका वैल्यू 0 दिखाएगा। जितनी ठीक है ये एकदम 100%। आपको ऐसे रेगुलेटर का कहीं सब का भी जरूरत होगा वो भी बता सकते हैं। मॉर्निंग जैसे पहले फाइव टाइम मेरा बिहार क्षेत्र पटना जाने का पहले आपको व्हाट्सएप हाँ मेरा एक वहाँ पर ऑफिस है, लेकिन मेरा जो फैक्ट्री है तो दिल्ली में किसी पैसा खर्ची है, पैसा घटाने का काम तो बच्चे को 18 से ज़्यादा एकदम कोई ये वाला है। कब तक आपको सामान चाहिए 15 से 25 कितना भी रखना है सर। देख लेते हैं, ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है कोई बात नहीं। कोर्ट से लिस्ट कहाँ से आया था? लिस्ट पर इसी में आएगा लिस्ट। ये सेट 1 सेट 2 क्या है? अलग अलग सेट करके रख दो। उसमें बस स्टेप 1 में ही आपको जाना है और कहीं पे जाना नहीं, क्योंकि इसमें ही सारा कुछ आपको देखना है। बाकी यहाँ से आप बैक आ जाइए, फिर ये आपका चल रहा है। वेंटिलेटर मोड से निकलना तो यहाँ से फिर निकल सकते हो, वहाँ पे ग्राफ में आपका आ जाएगा। ये रीसेट चेक क्या है? रीसेट चेक मतलब कि अगर कोई भी अलार्म सारा आपको यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। रीसेट मतलब कि बैक कंफर्म कर सकते हैं, ओके कर सकते हैं, हटा फिर से सिस्टम वो हो गया, हाँ। अपडेटेड हो गया नहीं? जैसे भी हॉट लीक आ रहा था ना, उन्होंने रीसेट कर दिया कि वो चल हो गया ठीक। यहाँ से रीसेट बने तो वो अलार्म विजुअल अलार्म हट जाएगा सामने से। ऑप्शन में क्या है? ट्रिगर कर सकते हैं। ट्रिगर करके देखना तो वहाँ से जब देख सकते हैं, देख सकते हैं मोड से वहाँ पे डब्ल्यू मोड में जाना, सीधा देखिए SCMG हो गया, सीधा हो गया। मिनट वॉल्यूम का कभी कभी वैल्यू हाई या लो दिखाने लग रहा है तो यहाँ से सर आप इसको कम एंड ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अब ये लोअर लिमिट है 0.07 है, इससे नीचे भी आ रहा है अलार्म बज रहा है, तो यहाँ से इसको और कम कर सकते हैं। या फिर आप जो अलार्म सेट करिएगा लोअर और हायर लिमिट, इससे ऊपर जाएगा तो हमें देखना है, प्रिकॉशन देना है, और इससे नीचे जाएगा तो प्रिकॉशन देना है। हम सेट करेंगे ना, ये इससे नीचे ऊपर जाएगा तो हम वेंटिलेटर नहीं डिसाइड करेगा, हम डिसाइड करेंगे कितना को रखना है। जैसे मॉनिटर में क्या कहते हैं सिचुएशन का लेवल 100 का भी होता नहीं है, 99 से ऊपर जाए या 98 से ऊपर जाए अलार्म बजने लगे, या फिर 90 मिनट वॉल्यूम है ना? मिनट वॉल्यूम हो गया। ये हायर तो ये तो कम, बहुत कम सेट किया हुआ है। सेट नहीं किया हुआ है ये। जैसे ऊपर सेट करना सर तो सेट कर सकते हैं, और बटन में बढ़ा लीजिए इसको। या लीटर में दिखाया है वो? हाँ लीटर में ही है। पर मिनट दिखाता है ना वो? लीटर पर मिनट ही होता है, ये है ना यहाँ पे लीटर पर मिनट। MB हमेशा लीटर पर मिनट में ही होता है। वो क्या कहते हैं रेस्पिरेशन लीटर और कहाँ ये कहाँ है? ये यहाँ से जाएगा और बढ़ा, ये प्लस माइनस से बढ़ा सकते हैं। ये तो मिनिमम है ये। मिनिमम है, लोअर लिमिट है।
ये प्लस होने से चिन्ह, ये एरो का ये इधर उधर करने के लिए आपका फिर वो उसके ऊपर लगा ताकि अपनी अपनी ऑन करना है तो ऑन कर दीजिए यहाँ से। तो अपने आप वो सेंस कर लेगा, ऑटोमेटिकली सेंस कर लेगा वो। डिले भी सेट कर सकते हैं इसमें, 15 सेकंड का डिले है, टाइमिंग डिले है, तो इसी से जाना पड़ेगा सर आपको। DPM हो गया, टैक्सी अपने टाइम 15 सेकंड है, 15 सेकंड का है। अलार्म डिले अब 0 सेकंड। जितने भी मैंने 15 ये तो 15 आप इसको भी रखना चाहते हैं, ये का भी डिले है, यानी 15 सेकंड के अंदर नहीं हो रहा है। हाँ अपने आप 15 सेकंड तक हो रहेगा तो कुछ नहीं बताएगा, वो 15 सेकंड के बाद अलार्म बजाएगा, यही है ना। हाँ, ट्रिगर कर देगा। हाँ नहीं, इसको तो कम ही रखिए अलार्म डिले 10 सेकंड कर दें, 5 सेकंड। ये अपने टाइम 15 सेकंड, ये कितनी उससे बड़ा घटा सकते हैं, तो बहुत कम 100 से ऊपर कर दीजिए, 120 से ऊपर। किसी से करिए। ठीक है ना, याद बहुत सही है। नहीं, वो अपने हिसाब से कर लीजिए सर, वो तो बढ़ाने में तो बहुत कुछ बढ़ा सकते हैं। फिर यहाँ से अगर बैक आना हो, ये बैक वो हो गया, वो सेट हो गया। ये वो लिस्ट कहाँ गए थे, कैसे गए थे, कहाँ से गए यहाँ से लिस्ट में? नहीं, जो हम सेटिंग में गए थे वो कहाँ से? वो सर ये एरो बना हुआ है ना, इसको दबाइए। ये वो मैक्सिमम है, ये मिनिमम है, मिनिमम है। मतलब आधा लीटर और 5 लीटर है नहीं मिनट में। अलार्म डिले 7 सेकंड हो गया, अपने टाइम 15 सेकंड हो गया। जैसे कि अपने 100 बीट, मतलब 100 बीट से ज़्यादा अगर वो बच्चा ये करेगा तब ये अलार्म करेगा, ये टिकट नहीं होगा नहीं। अलार्म लिमिट चाहिए आपको। सर एक ना वो तो मंगा के ना, इसको बनवा लीजिएगा। वो कहाँ से जी? अभी जाकर लेके आओ। नहीं, ये लोकल मार्केट में मिल जाएगा। कोई भी हार्डवेयर का दुकान ये था पहले सर, लोग लग रहा है यही कहीं गिर गया है, इसी टाइप का मार्केट में मिल जाएगा, 5 रुपये का मिलेगा। जाओ लेके आ जाओ। वो ये लोग भी कर सकते हैं, क्योंकि सर, वो कर लीजिए ना। नहीं वो तो फिर पेज कर चेक कर देगा। हाँ, तो कैसे से कर जाएगा। हाँ सर, और ये सर्किट का एड्रेस दे दीजिए मुझे बस। हाँ अभी ऑर्डर दे दीजिए मेरे सामने 5 सेट का। ठीक है। तो दे ही देंगे, अभी इतना रात में तो बंद हो गया ऑफिस, लेकिन हम ऑर्डर ले लिए हैं, समझ लीजिए। ठीक है। हम इधर आते रहते हैं सर, मधेपुरा। कोरियर में जितना टाइम लगेगा, कल सर कोई कल ही आपको, कल ही कोरियर आपको निकल जाएगा, कल ही आपको कोरियर का कॉपी मिल जाएगा। अगर नहीं सर तो बस से भी, अगर आप नहीं बस नहीं इतना जल्दी थोड़ा